हम सबसे बड़ा है। अरे सबसे बड़ा हम है। अरे चुप रह, हमारा से बड़ा कोई नहीं है। हमारा तो मालिको मौसा मौसा कहित रहते हैं। हमारा से बड़ा तो हनी हो गया। हाँ तने मालिक से पूछा तो झूठा। झूठ कहती रे, झूठ मालिक से पूछा देते हैं। ए मालिक, अरे आप हमको कल मौसा कह रहे थे ना मालिक, बताइए ना। दिमाग खराब है, हम कखने मौसा कहे रे। बाबू के मुंह बन गए। ले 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 ले। राम राम, साले चूहा नियन लगी था मौसा हाथ का तो मालिके के हो गया बेइज्जती। ए मालिक, हमको देखिए मालिक, बर्दाश्त नहीं हो रहा है इतना बेइज्जती। आप कल नहीं कह रहे थे कि मौसा मौसवा दीजिए मौसवा दीजिए, तो मौसा हमको बोले कि नहीं बोले? अरे पागला, हमने माउस के मौसवा मौसवा कहित रहते हैं, मौसा नहीं कहते हैं गधा। गलतफहमी में रहता है, पटक देंगे तो फूट जाएगा। मौसा है का तो ये से कहते हैं कि अपने आप की इतना ऊंचा पर मत चढ़ा लो कि गिरला पर मुंह टूट जाए। मर्दे।